नमस्कार। इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ के मौसम पूर्वानुमान की बात करेंगे और बताऊंगा कि इस सप्ताह किस प्रकार से मौसम रहेगा। मैं हूं आपका कमल कुमार। आपने देखना शुरू कर दिया है कहता तक मौसम पूर्वानुमान। पिछले सप्ताह की बात करें तो पिछले सप्ताह कुछ क्षेत्रों पर बारिश देखने को मिली थी। इन क्षेत्रों पर यानी उत्तरी और पूर्वी क्षेत्रों पर और पश्चिमी क्षेत्रों पर हल्की बारिश या मध्यम दर्जे की बारिश देखने को मिली। जो उत्तर प्रदेश से सटे हुए इलाके उन भागों में कहीं कहीं पर लाइटिंग के सराय में बारिश देखने को मिली है। अब 10 जनवरी से लेकर आपको 16 जनवरी तक मौसम पूर्वानुमान बताऊंगा किस प्रकार से मौसम रहेगा। 10 जनवरी की बात की जाए तो विशेष तौर से 10 जनवरी को इन क्षेत्रों में बारिश होने की संभावना रहेगी। विदर्भ के जो आसपास के इलाके यानी महाराष्ट्र से सटे हुए इलाके उन भागों में बात करूँ तो इन क्षेत्रों में भी काफ़ी अच्छी बारिश होने की संभावना रहेगी 10 जनवरी को। 11 जनवरी को इन क्षेत्रों में तमाम क्षेत्रों में यानी छत्तीसगढ़ के उत्तर से लेकर दक्षिण तक बारिश होने की संभावना रहेगी। 12 को भी रहेगी। लगभग आपको 14 जनवरी तक बारिश देखने को मिलेगी और उसके बाद में मौसम यहाँ पर साफ होना शुरू हो जाएगा। लगभग 16 जनवरी तक मौसम साफ रहेगा। 15 जनवरी से लेकर 16 जनवरी तक मौसम साफ रहेगा। उस बीच में आपको कोहरा और शीतलहर का प्रकोप भी देखने को मिलेगा। मौसम संबंधी जानकारी में बस इतने था। बहुत बहुत धन्यवाद।